एक छोटा चमगादड़ दिन में उड़ना चाहता था, लेकिन सब जानवर उसका मजाक उड़ाते। तू अंधेरे का जीव है, दिन तेरा नहीं। फिर भी वो हर सुबह कोशिश करता। एक दिन सूरज से बोला, क्या मैं दिन में उड़ सकता हूँ? सूरज मुस्कुराया, उसकी आंखों में झांक कर कहा, अगर इरादा सच्चा हो तो रोशनी तुझसे दूर नहीं। अगली सुबह पूरा जंगल चौंक गया। चमगादड़ सूरज की रोशनी में खुले आसमान में उड़ रहा था, चमक रहा था।